ঘর খালি কথা, ঘর খালি কথা। ধেরে আজি সালেই সদা, ধেরে আজি সালেই সদা, আজ্ঞাকারী দেখের জব বেলা বেলা আমা অরম উঠে গর্ব কাম। ধেরে আজি সালেই সদা, আজ্ঞাকারী সমঝের জব আমা অরম উঠে গর্ব কাম। মহিলাই ছানি ছানি ম বিগারি দিতে জানি জানি, বাড়ি বোকেও নামলো লামো ইয়া ছোট, বাড়ি বোকেও নামলো লামো ইয়া ছোট, বাড়ি বাঙ্গো তরকারি পকাও নুন অলি বড়ি, হার খাদে আমা বন্ধু ছোরি এসরি তা কসরি গর খালিস, হার খাদে আমা বন্ধু ছোরি এসরি তা কসরি গর খালিস, শুনাও মুন্ধ্যো আমা শুনাও মুন্ধ্যো গর্খানে কা শুনাও না কথা, আমা শুনাও মুন্ধ্যো গর্খানে কা শুনাও না কথা, গর্খানে কা দর্দনাক বেথা কেই বুঝে দস্তাই কেই ন বুঝে দস্তাই, কেই বুঝে দস্তাই কেই ন বুঝে দস্তাই, কেই আপনে পুরা কেই গম্ভীর পুরা কেই অল্লারে বুঝাই ম গণি দিন্থে আমা ঘর পানি খাঞ্চন র ঘর তো লিপ্নে পোতনে বনাউনে পো আমা, ঘর পানি খাঞ্চন র ঘর তো লিপ্নে পোতনে বনাউনে পো আমা বন্ধু ছোরি খাঞ্চন ম মন্থে আইনা বনাউনে সিঙ্গার নে তো অজাই বুঝদিনস তো ইয়া বুঝনে খোঁজদিনস, আমা বন্ধু তো অজাই বুঝদিনস ইয়া বুঝদাই বুঝনে খোঁজদিনস, অজে অলমল মাঝু মইলে আমা কাকুরা বুঝিন ইয়া বুঝলেই চাইন, ম অজে অলমল মাঝু মইলে আমা কাকুরা বুঝিন ইয়া বুঝলেই চাইন, ম অজে অলমল মাঝু আমালে সহি বললু হো ইয়া গলত বললু হো, সময় সঙ্গাই অলি অলি সময় সঙ্গাই অলি অলি আমাকো গর্খানে ছোরি ভয়েকি ছু, সময় সঙ্গাই অলি অলি আমাকে বর্খানে ছোরি ভয়েকি ছু, মইলে সকে ইয়া সকিন আমাকে অর্থকো বর্খান, মইলে সকে ইয়া সকিন আমাকে অর্থকো বর্খান, মইলে বোকলে জিন্দগিকো বাড়িমা নামলো লামো ছয়া ছোট, আমা হেরনলাই সদাই হুনুন্ন মেরো সার, মইলে বোকলে জিন্দগিকো বাড়িমা নামলো লামো ছয়া ছোট, মেরো বাড়ি বাঙ্গো ছয়া সোজো হেরদিনলাই সদাই আমা মেরো সাথ হুনুন্ন, মইলে সমালে ভান্ঝামা নুন চর্কো ছয়া অলিনো, মইলে সমালে ভান্ঝামা নুন চর্কো ছয়া অলিনো, চাখের সুজাউন মেরো সাথমা আমা সদাই হুনুন্ন সদাই নজিক হুনুন্ন আমা, তর খাই মেরো আপনে অর্থকো ঘর পনি বনাই সকেকি ছৈন, তর পনি দেখি রয়েছু ধেরে অর্থমা মানুষেরলে ঘর খাইরহেকা, কইলে কতাবাট কইলে কতাবাট কইলে কসরি কইলে কসরি, উনিহরু খাইরহেছন ম হেরিরহেছু, উনিহরু খাইরহেছন ম হেরিরহেছু, একচোটি ফেরি সোধন ছ মন আমাসঙ্গ, একচোটি ফেরি সোধন ছ মন আমাসঙ্গ, খাওয়া খাওয়া ঘরাই সকিন আঁটো আমা ম ঘর খাও কি ন খাও, পালি আমার হৃদয় হুন্ছ ছোরি ঘর তো খানে হইন তো সই থিস, ঘর বনাউনে লিপ্নে সিঙ্গানে হো ঘর খানে একপটক ফেরি অলম লিয়েকি ছু, আমাকো ঘর খানে কথাকো উত্তর মইলে সই বুঝে ইয়া গলত বুঝে, ম একপটক ফেরি অলম লিয়েকি ছু আমাকো ঘর খানে কথাকো উত্তর মইলে সই বুঝে ইয়া গলত বুঝে। এটা অর্ক অর্ক কবিতা দৌড় নাচলে চলতে বাটো কেই ভেটাও না যাই কেই ছুটে যাই কেই ভেটাও না যাই কেই ছুটে যাই, ওই মালিশ
किन दौडेकी यसरी? ओइ मर्लिस किन दौडेकी यसरी? बोले छुट्छ भेट्टाउनु छ, बोले छुट्छ भेट्टाउनु छ, पुग्नै छ समयमै। जसरी पनि मेरो ठाउँ गन्तव्य जब दौडिँदै थिएँ, मेरा अघि थिए कैयौँ र पछि पनि कैयौँ अनवरत दौडिरहेका, उनीहरू पनि म जस्तै केही हतारमा दौडिरहेका। एकछिन सोचे, भर्खरै मर्नु छैन, सुस्ताए छेउमा मान्छे दौडिरहेछन्, एकनास हेर्दै, कोही अघि कोही पछि, कतिले आफूभन्दा अघि पुग्नेलाई हेरेर चित्त दुखाए, कतिले आफूभन्दा अघि पुग्नेलाई हेरेर चित्त दुखाए, कतिले आफूभन्दा पछि हुनेलाई हेरेर चित्त बुझाए। र म हेर्दैछु त्यही दौडमा, कोही आफू सबैभन्दा अघि पुग्ने होडमा सँगै दौडेकालाई छिर्के हाल्दै ढलाउन थाले। यो चित्त दुखाए र चित्त बुझाएको खेल, यो चित्त दुखाए र यो चित्त बुझाएको खेल, यो चित्त दुखाए र चित्त बुझाएको श्रृङ्खला म नदौड्नु सक्दिनँ, दौडु छिर्के हान्न सक्दिनँ, म नदौड्नु सक्दिनँ, दौडु छिर्के हान्न सक्दिनँ, दौडनु त फेरि पनि छ, कहीँ पुग्नु नपुग्नु बेग्लै कुरा, केही भेट्नु नभेट्नु बेग्लै कुरा। हेर्दै दायाँ बायाँ पल्याक्लु फेरि दौडँदैछु, कोही मलाई हेर्दै होसियार हुँदै, कोही मलाई छिर्के हान्ने दाउमा छ कि। मेरो कविता ऐना, आऊ मेरा सामु नियाला आफैलाई मेरा आँखाहरूमा, आऊ मेरा सामु नियाला आफैलाई मेरा आँखाहरूमा, र नियाल्न देऊ मलाई तिम्रा आँखाहरूमा, महसुस गरौँ म तिम्रो अन्तर कुन्तर, महसुस गर मेरा मनका उत्ताल उच्छ्वासहरू, नानी आऊ ऐना फुटाउ नियाल तिमी आफैलाई मेरा आँखाहरूमा। हामीले कहिल्यै सोधिनौ आफू हुनुका मर्महरू, हामीले कहिल्यै सोधिनौ आफू हुनुका अर्थहरू, बस एक नास हेरिरह्यौँ ऐनामा, कहिले अप्सरा भनिने आसमा, कहिले बोक्सी भनिने त्रासमा, कहिले अप्सरा भनिने आसमा, कहिले बोक्सी भनिने त्रासमा, कहिले सदियौँदेखि जब नियाल्यौँ ऐनामा आफैलाई, भुलिरह्यौँ आफै हुनुका मर्महरू, बिर्सिरह्यौँ निभाउन आफै हुनुका मर्महरू। ऐना कहिले आधुनिकता भनेर ललकार्छ हाम्रा लाजका लक्ष्मण रेखाहरू, ऐना कहिले आधुनिकता भनेर ललकार्छ हाम्रा लाजका लक्ष्मण रेखाहरू, कहिले अतिक्रमण गर्छ हाम्रा आफै हुने अभिप्साहरू, छोरी आऊ ऐना फुटाऊ। हरेक युग हाम्रा सपना दूषित पार्छ दुर्भाषा, हरेक युग हाम्रा सपना दूषित पार्छ दुर्भाषा, आफ्ना अहमहरूको भ्रमण गरेर हाम्रै आँगनमा, हरेक युग हाम्रा सपना दूषित पार्छ दुर्भाषा, आफ्ना अहमहरूको भ्रमण गरेर हाम्रै आँगनमा, हरेक दिन हाम्रै पिँढी ढुकिरहन्छ इन्द्र प्रयोग गर्छ उसका बैरी विरुद्ध ध्यानको ढोङमा लिन विश्वामित्रका अगाडि, प्रहार गर्छ आफ्ना पापी ध्यानमा ढोङ ध्यानको ढोङमा लिन विश्वामित्र, प्रहार गर्छ आफ्ना पापी नजर हामीतिरै, र बोली व्याख्या गर्छ तिमी नै विनाशको कारण, र बोली व्याख्या गर्छ तिमी नै विनाशको कारण, र फेरि पनि हरेक दिन हाम्रो आँगन ढुकेर इन्द्र उत्तर पार्छ तिमीलाई, मलाई या हामीलाई, उर्वशा उर्वशी मेनका या अरू केही परि बनिरहन, नानु आऊ ऐना फुटाऊ, इन्कार गर त्यो विभत्स सुन्दरता, छाडिदेऊ अप्सरा भनिने आस, छाडिदेऊ अप्सरा भनिने आस, छाडिदेऊ बक्सी भनिने त्रास, नानी आऊ ऐना फुटाऊ, जहाँ हामी छौँ आफू कम बढ्दा अरू कोही, जहाँ हामी छौँ आफू कम बढ्दा अरू कोही, नियाल आफैलाई मेरा आँखाहरूमा, नियाल देऊ मलाई तिम्रा आँखाहरूमा, नानी आऊ ऐना फुटाऊ। हिजो हावा पश्चिमदेखि पूर्व बहेथ्यो, हिजो हावा पश्चिमदेखि पूर्व बहेथ्यो,
अलिक पूर्वतिरै लाग्दै थिए। हिजो हावा पश्चिमदेखि पूर्व बहे थियो, उनीहरू पनि पूर्वतिरै लाग्दै थिए भन्दै थिए। पूर्व दिशा उज्यालोको दिशा, पूर्व दिशा उज्यालोको दिशा, यो यात्रा उज्यालो उज्यालोतर्फको यात्रा, यो यात्रा आशाको यात्रा। आज हावा पूर्वबाट पश्चिम बहँदैछ, आज हावा पूर्वबाट पश्चिम बहँदैछ, उनीहरू पनि पश्चिम नै लाग्दैछन् भन्दैछन्। पश्चिम दिशा सूर्यास्तको रङ्गको दिशा, हाम्रो यात्रा सौन्दर्यको यात्रा। थाहा छैन भोलि हावा कता बहला, थाहा छैन भोलि हावा कता बहला, उनीहरू कता लाग्लान् र भन्लान् कि उनीहरू, उनीहरूलाई के थाहा। हावा सधैँ गन्तव्यतर्फ बहँदैन र सधैँ हावा गएको दिशामै गन्तव्य हुँदैन। उनीहरूलाई के थाहा कहिलेकाहीँ हावाका विरुद्ध हिँड्नुको मजा, उनीहरूलाई के थाहा कहिलेकाहीँ हावाका विरुद्ध हावा बोल्नुको मजा। र कवितामा मेरो त्यो अन्तिम कविता छाता र सुरक्षा। आज अमनबाट हिँड्दाखेरि घाम चाहिँ चर्कै थियो, छाता नओढौँ है भनेर तोडिएन, बोक्दा पनि बोकिएन। छाता र सुरक्षा, मलाई छाताले ठ्याक्कै सुरक्षा गर्छ नै भन्ने मैले त्यति धेरै विश्वास लाग्दैन। ओ अभिमानी छाता, ओ अभिमानी छाता, तँलाई मेरो सुरक्षाको कुनै इजाजत छैन। हिजाउँछस् आफ्ना मक्किएका खिया लागेका कारण हर क्षण मेरो शिरमाथि, फिजाउँछस् आफ्ना मक्किएका खिया लागेका कारण हर क्षण मेरो शिरमाथि, ढोङ रचेर सुरक्षाको ओ अभिमानी छाता। बल्ल तल्ल पट्याएर कोच्छु झोलामा, बल्ल तल्ल पट्याएर कोच्छु झोलामा, थोरै घाम लाग्छ अलिअलि पानी पर्छ, त भर्खर निच्छ फेरि निच्छ हाँस्दै फैलाउँछस् आफ्नो साम्राज्य मेरै शिरमाथि, ढोङ रचेर सुरक्षाको झमझम झरीको रुझाइ आ क्या जीवन छ यसमा, झमझम झरीको रुझाइ आ क्या सङ्गीत छ यसमा, टन्टलापुर घामको डढाइ आ क्या जीवन छ यसमा, कति अर्थपूर्ण छिन् मेरी आमा, कति अर्थपूर्ण छिन् घाम तपाईँ तपाईँ तेल लगाई हुर्काउने मेरी आमा, कति अर्थपूर्ण छिन् पानीसँग पहिलो परिचय गराउने मेरी आमा, भन्छन् नानी घाम र पानी केवल जिन्दगानी, यिनीहरूसँग कहिले नडराउनु, तर त मेरो इच्छा विपरीत मेरो आफ्नो जीवन दीक्षा विपरीत, अट्टहास गर्दै जिङ्रिङ्ग फिजाउँछस् करङ मेरै शिरमाथि, ढोङ रचेर सुरक्षाको दाबी गर्छस् घामबाट बचाउँछु पानीबाट बचाउँछु, तर पनि थाहा छ मलाई तेरो हैसियत, थाहा छ मलाई तेरो यथार्थ तेरो उद्देश्य ओ अभिमानी छाता। मलाई जीवन जीवन जस्तै जिउन मनपर्छ, मलाई जीवन जीवन जस्तै जिउन मनपर्छ, घाममा डढी डढी परिश्रमका पसिना पिउन मनपर्छ, पानीमा रुझी रुझी जीवनको सङ्गीत सुन्न मनपर्छ, तर कदापि स्वीकार्य छैन तेरो ढोङ्गी सुरक्षा ओ अभिमानी छाता। बन्द गर आफ्नो ढोङ, बन्द गर आफ्नो षड्यन्त्र, पर्दाफास भइसक्यो तेरो षड्यन्त्रको, अब कुनै पनि बहानामा मेरो शिरमाथि तेरो साम्राज्य हुँदैन, तँलाई मेरो सुरक्षाको कुनै इजाजत छैन। मधुर बोली वाक्यो आँखामा छ रहस्य, मधुर बोली वाक्यो आँखामा छ रहस्य, या भित्री हृदयको व्यथामा छ रहस्य, बुझ्नै नसक्ने संसार पढेर के बुझाउँदै, बुझ्नै नसक्ने संसार पढेर के बुझौँ खै, दुर्गम त्यो तिम्रो दिलकै पातामा छ रहस्य, या भित्री हृदयको व्यथामा छ रहस्य, भ्रमकै दुनियाँ मेरो भेटु कहाँ म सत्य, भ्रमकै दुनियाँ मेरो भेटु कहाँ म सत्य, देख्छु म आफू अर्कै ऐनामा छ रहस्य, या भित्री हृदयको व्यथामा छ रहस्य, लाएर चस्मा कालो हेरी संसार मेरो,
लाइन चस्मा कालो हेरी संसार मेरो एक्लै काटेको तिमीले किता माछ रहस्य या भित्री हृदयको बेथा माछ रहस्य. अब ज्ञान हुँदैछ जसै नियाले घुम्टो च्याती कुला बनायो उघारेर होइन है च्यापेर जसै नियाले घुम्टो च्याती कुला गयो बुझे मिथकको तिम्रो पर्दा माछ रहस्य या रहस्य मधुर बोली भयो त्यो आँखा माछ रहस्य.